है, मैं हूँ तृप्ति सक्सेना। आज हम एक शोपीस बनाएंगे, वो भी कोकोनट शेल से। तो ये हमने कोकोनट शेल ले रखी है, इससे हम एक बहुत ही प्यारा सा वाटरफॉल बनाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इन्हें बनाना। उसके लिए आप सामान देख लीजिए क्या क्या चाहिए। ये हमने कोकोनट शेल ले रखा है, ठीक है। कुछ डेकोरेटिव फ्लावर्स, कुछ ये सीप, कौड़ी, ठीक है। और ये मैंने एक पांडा ले रखा है बच्चों के लिए, अगर आप लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। फेविकॉल, ये कुछ फैब्रिक कलर्स, ठीक है। और ये मैंने जॉनसन एंड जॉनसन की, मेरे पास पाउडर की शीशी रखी हुई थी, बॉटल है ये, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपके पास कोई भी बॉटल पड़ी हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने पेंट कर लिया वाइट कलर से। और ये पेन, कुछ ये एक्रेलिक स्टोन्स ये मैंने लिए हुए हैं, आप देख सकते हो। डिफरेंट टाइप की लेस मैंने ले रखी हैं, ठीक है। ये आर्टिफिशियल फ्लावर्स ले रखे हैं, आर्टिफिशियल लीव्स ले रखी हैं, ठीक है। एंड ये बर्ड्स मैंने ले रखी हैं। आपके पास बर्ड्स हो तो आप लगाइए, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ग्लू गन, देन वाटर एंड ब्रश, ठीक है। एक स्केल ले लीजिएगा, पेन, वेलवेट पेपर मैं यूज़ कर रही हूँ, और एक मैं कार्डबोर्ड यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कार्डबोर्ड लेना है, इसमें हमें ड्रॉ करना है। तो आपको जितना बड़ा बनाना है आप उतना बड़ा इसको ड्रॉ करेंगे। इसे अब मैं काट लूँगी। देखिए दो तरीके से इसको काट दिए, दोनों सेम हमने ये काट लिए हैं। और इसको हम इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। ये मैंने पेस्ट कर दिया है, सभी कोने इसके दबा देंगे। इस तरीके से प्रेस कर दूंगी मैं, ठीक है। वेलवेट पेपर को नाप लेना है और इसे भी कट कर लेना है। तो इसी के ऊपर मैं पेस्ट कर दूंगी। तो ये रहा वेलवेट पेपर, एंड इसी के ऊपर मैंने इसको इस तरीके से रख करके और अब हमें यहाँ पे साइड में लेस लगा देनी है।
वाटरफॉल रेडी हो गया है। अगर आपको हमारा बनाया हुआ ये वाटरफॉल पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में कुछ नया लेकर। धन्यवाद।